इस वक्त हम एक ज़बूर गाएंगे। ये दाऊद नबी की दुआ है, ज़बूर 17। और हम आपको जो सीडीज दे के गए थे, अगर आप तक पहुंची है तो आपने उसमें ये सुना है। इसके अल्फाज जो हैं, आप जब गा रहे हैं इस ज़बूर को तो आप ज़हन में अपने रखें कि आप खुदा का कलाम गा रहे हैं। और जब आप गा रहे होंगे तो गाते गाते ही दुआ के बारे में आप बहुत कुछ सीख भी रहे होंगे। और जो बात आपके दिल में है वो खुदा के कलाम के अल्फाज के वसीले आप खुदावंद से गा कर वो बात कर रहे हैं। कई बार हम सोचते हैं कि मुझे गलत समझ रहा है घर में कोई या कहीं किसी सिचुएशन में भी, और हम खुद अपने आप को क्लियर करने की कोशिश करते हैं। लेकिन बेस्ट तरीका जो खुदा के कलाम ने हमें सिखाया कि हम वही बात खुदावंद से करें। तू मेरी सच्चाई को सुने यहोवा, जो दिल की दुहाई वो सुने यहोवा। मैं बेगर्ज होठों से तुझको पुकारूं, तू सुने खुदा मैं तुझको पुकारूं। मेरा फैसला तेरे दर से हो सादिर, तेरी आंखें सच को परखने पे कादिर। जब मैं इसको हम मिलकर गाएंगे तो आपने साथ साथ गाना है, और जब एक ही इसकी वर्स को 2 दफ़ा कहा जाए तो सेकंड टाइम आपने मिलकर बुलंद आवाज़ से गाना है। और आपने खामोश नहीं रहना, क्योंकि ये नया गीत है, नया ज़बूर नए तौर पर बनाया गया, तो आपको नहीं आता। लेकिन जब आप एक लाइन सुनते हैं तो वो आप उतनी गा सकते हैं। सो देयर आर यंगस्टर्स हेयर, सो अगर बिकॉज उर्दू ज़ुबान में कईयों को उर्दू के अल्फाज नहीं आते, लेकिन ओवरऑल आपको फिर भी समझ आएगी कि क्या कहा जा रहा है। बेगर्ज होंठ होते हैं कि जब आप खुदा से बात करते हैं बगैर किसी गर्ज के, जब आप दुआ करते हैं तो कोई गर्ज नहीं होता दिल में। बेगर्ज होंठों से तुझको पुकारूं, तू सुन ए खुदावंद मैं तुझको पुकारूं। मेरा फैसला तेरे दर से हो सादिर, तेरी आंखें सच को परखने पे कादिर। आर यू रेडी? ठीक है। सच्चाई को सुने यहोवा, जो दिल की दुहाई वो सुने यहोवा। तू मेरी सच्चाई को सुने यहोवा, जो दिल की दुहाई वो सुने। सब गए। तू मेरी सच्चाई को सुने यहोवा, जो दिल की दुहाई वो सुने यहोवा। मैं बेगर्ज होठों से तुझको पुकारूं, तू सुने खुदावंद मैं तुझको पुकारूं। मैं बेगर्ज होठों से तुझको पुकारूं, तू सुने खुदावंद मैं तुझको पुकारूं। मेरा फैसला तेरे दर से हो सादिर, तेरी आंखें सच को परखने पे कादिर। मेरा फैसला तेरे दर से हो सादिर, तेरी आंखें सच को परखने। मेरा फैसला सब है। मेरा फैसला तेरे दर से हो सादिर, तेरी आंखें सच को परखने। सुने, यहोवा तुझी से दुआ मैंने की है, दुआओं का मेरी
जवाब तू ही है। तू मेरी तरफ कान अपना झुका दे, मेरी अर्ज़ो मिन्नत तू सुन न जाने। तू मेरी तरफ कान अपना झुका दे, मेरी अर्ज़ो मिन्नत तू सुन न। तू मेरी सच्चाई को, तू मेरी सच्चाई को सुन यहोवा, जो दिल की दुआएं वो सुन। वो जो खुदावंद पर तवक्कल रखते हैं वो उन्हें बचा लेता है। यही हम गाने लगे। जो करते तवक्कल है तुझ पे खुदाया, तेरे दाहिने हाथ ने उनको बचाया। जो करते तवक्कल है तुझ पे खुदाया, तेरे दाहिने हाथ ने उनको बचाया। जब मैं ये गा रहा हूँ आपको अपनी ज़िंदगी के कई वाक़यात याद आ रहे होंगे, ये खुदावंद ने जब आपको बचाया। इसी एक लाइन को 2-3 दफ़ा हम गाएंगे और आप जब तक आपको आ नहीं जाती, और सब ऊंची आवाज़ में जब तक नहीं गाने लग जाते। जो करते तवक्कल है तुझ पे खुदाया, तेरे दाहिने हाथ ने उनको बचाया। बोले, जो करते तवक्कल है तुझ पे खुदाया, तेरे दाहिने। एक बार और अपने हाथों को सब उठा कर देंगे। जो करते तवक्कल है तुझ पे खुदाया, तेरे दाहिने हाथ ने उनको बचाया। सभी दुश्मनों से बचाता रहेगा, वो शफ़क़त जब दिखाता रहेगा। सभी दुश्मनों से बचाता रहेगा, वो शफ़क़त जब दिखाता। तू मेरी सच्चाई को सुन, तू मेरी सच्चाई को सुन यहोवा, जो दिल की दुआएं वो सुन। एक होता है खुदा से बात करना, दुआ करना, और ये जो दुहाई है ये उससे भी एक स्टेप आगे है कि जब कोई चिल्ला उठता है। खुदावंद के कलाम में मना नहीं है अगर कोई शख्स खुदावंद के हुजूर चिल्ला उठे, क्योंकि जो कुछ है उसका और खुदा का मामला है। खुदावंद जानता है कि इस वक्त ये औरत क्यों मेरे पाँव को धो रही है, अपने आंसुओं से क्यों भिगो रही है। बाकी किसी का काम नहीं बनता कि कोई क्रिटिसाइज करे कि जी ये क्यों ऊंची आवाज में दुआ कर रहा है, या ये क्यों अपने बालों से खुदावंद के पाँव पहुँच रही है। क्योंकि ये जो वर्शिप है ये खुदा का और आपका पर्सनल मैटर है, क्योंकि वो आपका हर एक का खुदा है। जितने यहाँ पर बैठे हैं अपने हाथों को उठाएं, आंखें बंद कर दें, इन लोगों की परवाह ना करें। डोंट थिंक अबाउट पीपल, और अपने हाथ उठा करके, मेरा फैसला तेरे घर से वो सादिर, तेरी आँखें सच को परखने पे कादिर। बोले, मेरा फैसला तेरे दर से वो सादिर, तेरी आँखें सच को। तू मेरी सच्चाई को सुन यहोवा, सबके तू मेरी सच्चाई को सुन यहोवा, जो दिल की दुआएं वो सुन। बुलंद आवाज से, तू मेरी सच्चाई को सुन यहोवा, जो दिल की दुआएं वो सुन। सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती तू। सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती तू। मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा,
से भी ज्यादा कीमती तू। बोले सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती तू मेरे खुदा, तू है सब कुछ मेरा। मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती। बोले हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती। ओ मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। तू कुदूस है, तू रहीम है, कोई तुझ सा ना, तू अजीम है। Everybody, तू कुदूस है, तू रहीम है, कोई तुझ सा ना, तू अजीम है। जिंदगी से भी ज्यादा कीमती तू, मेरी हर खुशी से ज्यादा कीमती। जिंदगी से भी ज्यादा, जिंदगी से भी ज्यादा कीमती तू, मेरी हर खुशी से ज्यादा। कौन है बताए? मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। ओ मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती। मैं एक शख्स को सुन रहा था जो क्रिटिसाइज कर रहा था खुदा की इबादत को, और वो कह रहा था कि जी हम वहाँ फलां जगह गए और वो तो जी एक ही चीज़ को रिपीट करते जा रहे थे। ये कौन सी प्रस्तिश? एक बात ज़हन में रखें, गीत खुद प्रस्तिश नहीं है। आपका खुदा के साथ कम्युनिकेट करना वो वर्शिप एक्चुअली है ना। आपकी जब कम्युनिकेशन, आपकी तार जुड़ जाए जब खुदावन के साथ, दैट इज व्हेन आप कह सकते हैं कि यू आर इन स्टेट ऑफ वर्शिप। आप खुदा के साथ अब एक हो गए हैं। वो जो खुदा के साथ एक होने का लम्हा है वो वर्शिप एक्चुअली। जब आपका दिल खुदावन के साथ जुड़ जाए, आपको दुनिया की परवाह ना रहे। उसके डिफरेंट लेवल्स हैं। जब बार बार यहाँ से हम गा रहे हैं सोने चांदी से भी ज़्यादा कीमती तो हीरे मोती से, तो कोई फेडअप भी हो सकता है बीच में बैठा, यार हम गीत सुनने आए थे तो ये बंदा एक ही बात करता जा रहा है। क्योंकि अगर खुदावन की मर्जी हो तो हम एक ही गीत गाकर पूरी इबादत कर सकते हैं। ये मैं एक फार्मूला नहीं दे रहा, मैं आपको बात समझा रहा हूँ कि
कितने गीत गाए गए इस बात की इंपॉर्टेंस नहीं है। इंपॉर्टेंस इस बात की है कि आपका दिल खुदाओं के जोर खुला है कि नहीं। और जितनी देर आप बैठे हैं आप इन टच उसकी प्रेजेंस के साथ, हमें भूल जाए कभी मुझे हमें देख लिया अब आपने एक दफा, जिसने नहीं देखा वो देख ले। आप हमें भूल जाए, आप खुदावन को देखें, आप खुदावन को देखें कि वो कितना खूबसूरत है, वो कीमती है कि नहीं है। जिंदगी से भी ज्यादा वो कीमती है। एक दफा मैं साहिवाल में था और वहां पर उन दिनों में काफी ज्यादा थ्रेट्स थे, तो जिस जगह मैं वर्शिप कर रहा था वो एक कनात पीछे लगी हुई थी और पीछे से किसी ने फायरिंग शुरू कर दी हवा में ताकि लोग भाग जाएं। और मैं गीत गा रहा था, यीशु नासरी मैनू लोड़ तेरी। तो एक लम्हे के लिए सोच सकता है इंसान कि मैं खुद हट जाऊं यहाँ से, क्योंकि मेन तो मेरे पीछे से आवाज आ रही है। मैं भी खड़ा रहा, पहले लोग यूं हुए कि हम निकलें, लेकिन जब उन्होंने देखा कि ये बंदा हिला ही नहीं अपनी जगह से, तो फिर बाकी लोग भी डट के वहीं खड़े रहे। मौत सामने थी, लेकिन अगर उस लम्हे मौत आ भी जाती तो कोई बात नहीं थी, क्योंकि वो यीशु जो है वो हमारे लिए जिंदगी से भी ज्यादा कीमती है। हालेलुया, वी हैव टू अंडरस्टैंड दिस। सोना चांदी वो तो बहुत बात की बात है, खुदावंद हमारे लिए हमारी जिंदगी से भी ज्यादा कीमती होना चाहिए। हालेलुया। पतरस को खुदावंद ने पूछा था, क्या तू मुझसे मोहब्बत रखता है? 3 बार पूछा था, उसने कहा हाँ खुदावंद। हालेलुया। कई बार खुदावंद हमारे होठों से सुनना चाहता है। हम सोचते हैं कि मैं दिल च मैं खुदा दे नाल इन टच है, वो तो है पहली बार, लेकिन आपने अपने होठों को भी खोलना है। जितने यंगस्टर यहाँ पर बैठे हुए हैं आप सब भी गाओ, सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती तू। बोले जिंदगी से भी ज्यादा कीमती तू, मेरी हर खुशी से ज्यादा कीमती। आप बोले जिंदगी से भी ज्यादा कीमती, मेरी हर खुशी से। हाथों पर सारे उठा के मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। तेरे
बढ़ावेगा ना डूबना है कल तो अपनी कर तेरे वास्ते वफा बोले है कल तो अपनी कर तेरे वास्ते मदा सऊल विचों आपे संभाले तैनू सदा सऊल विचों आपे संभाले तैनू सदा गावांगे गीत यार अब्बा तेरी नजात दे गावांगे गीत यार अब्बा तेरी नजात दे चड्डा करांगे अपने खुदावंद की नाम चड्डा करांगे अपने खुदावंद की नाम दुखां दे मेरे दे यहोवा सुने दुआ इज्जत तेरी बढ़ावे ना डूबना खुदा Hallelujah. Let's clap to the Lord. Everybody. कफारा मेरा तू ही है सहारा मेरा तू ही है मेरे पीछे गाए कफारा मेरा तू ही है सहारा मेरा तू ही है इसलिए मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा कफारा मेरा तू ही है सहारा मेरा तू ही कफारा मेरा तू ही है सहारा मेरा तू ही है मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा मेरे खुदा मेरे खुदा सब मेरे खुदा मेरे खुदा फिदिया मेरे पापों का तू छुपने की तू ही जगह बोले फिदिया मेरे पापों का तू छुपने की तू ही जगह राहों की तू है रोशनी रूजा बदन की शिफा राहों की तू है रोशनी रूजा बदन की शिफा मसा से मुझे भर दे तू लहू से मुझे धो दे तू मसा से मुझे भर दे तू लहू से मुझे धो दे तू मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा कफारा मेरा तू ही है सहारा मेरा तू ही है कफारा मेरा तू ही है सहारा मेरा तू ही है
तसल्ली तेरी बातों में, तेरे खिंचदे हाथों में, तसल्ली तेरी बातों में, तेरे खिंचदे हाथों। इसलिए मेरा फैसला, मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा। कफारा मेरा तू ही है, सब गाएं। कफारा मेरा तू ही, सहारा मेरा तू ही, सहारा मेरा तू ही है। कफारा मेरा तू ही है, सहारा मेरा तू ही है। मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, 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 मेरे खुदा। मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा। हालेलुया, हालेलुया। आप में से कितने हैं जिनको पंजाबी जुबान आती है? ऊंचे करें हाथ जिनको पंजाबी जुबान आती। जिनको नहीं आती उनके लिए भी जो गीत गाने लगे हैं, थोड़ा सा मैं बता दूं। जो कश्ती होती है, बोट होती है, उसको पंजाबी में बेड़ी कहते हैं, बेड़ी। और डूबी बेड़ी वो होती है जो डूबती कश्ती है। और तर जावेगी का मतलब है कि वो डूबती कश्ती दोबारा अपनी सही जगह पर आ जाए और डूबने से बच जाए, तो उसको कहते हैं डूबी बेड़ी तर जाना। यीशु नासरी दा जपो सारे ना, यीशु नासरी दा जपो सारे ना, ते डूबी बेड़ी तर जाएगी। यीशु नासरी दा जपो सारे ना, ते डूबी बेड़ी तर जाएगी। ओए ओदा जिक्र करो करना, ते डूबी बेड़ी तर जाएगी। ओदा जिक्र करो करना, ओए ओदा जिक्र करो करना, ते डूबी बेड़ी तर जाएगी। हाँ यीशु नासरी दा, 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 नासरी दा, नासरी दा, यीशु नासरी दा, नासरी दा, नासरी दा। ओ यीशु नासरी दा जपो सारे ना, ते डूबी बेड़ी तर जाएगी। ओदा जिक्र करो करना, ते डूबी बेड़ी तर जाएगी। ओ यीशु नासरी दा जपो सारे ना, ते डूबी बेड़ी तर जाएगी। अब ताली बजानी है सबने, क्लैप करो। बोलो यीशु मसीह की। सूली उत्ते मौत ओदे प्यार दी कहानी है, सूली उत्ते मौत ओदे प्यार दी कहानी। ओदे लौदे कतरे वफा दी निशानी, ओदे लौदे कतरे वफा दी। ऐसे मजा आएगा। सूली उत्ते मौत ओदे प्यार दी कहानी, बोले सूली उत्ते मौत ओदे प्यार दी कहानी। ओदे लौदे कतरे वफा दी निशानी है, ओदे लौदे कतरे वफा। आओ वारी यीशु तो जिंद जान, आओ वारी यीशु तो जिंद जान, ते डूबी बेड़ी तर जाएगी। आओ वारी यीशु तो जिंद जान, His presence is here, the King of Kings, Lord of Lords, Jesus, Jesus, Hallelujah। यीशु नासरी दा जपो सारे ना, ते डूबी बेड़ी तर जाएगी। ओदा जिक्र करो करना। कब्र ते खलो के वेखो यीशु वाजा मारिया, कब्र ते खलो के। सारे नहीं कह रहे, सारे कहो किसी कब्र तक खलोगे। किसकी कब्र पे यीशु ने आवाजें मारी थी, आपको याद है? कब्र ते खलो के वेखो यीशु वाजा मारिया,
बॉडी को बांध के रखते थे अंदर उसमें ग्रेव के अंदर। ये वाली ग्रेव नहीं थी, वो दूसरी थी, गार की तरह होती थी। तो जब खुदावन ने कहा लाजर बाहर आ जा, तो वो तो बंधा हुआ था, शायद वो उड़ता हुआ बाहर आ गया। हालेलुया। कब्र ते खलो के वेखो यसू बाजा मारिया, एवरीबॉडी जिंदा होया लाजर वेखो मार के उडारिया। वेखो नासरी दी उच्ची सारी शान, वेखो नासरी दी उच्ची सारी शान, ते डुबी बेड़ी ओयो दा जिक्र करो बरबान, ते डुबी बेड़ी तेरे जाएगी यसू नासरी दा जपो सारे नाम, ते डुबी बेड़ी तेरे जाएगी ओदा जिक्र करो बरबान, ते डुबी बेड़ी तेरे जा। हाथ पकड़े 1 2 3 ताली। पानी ते हवावां यसू हुक्म तेरा मन दे, तेरे चिले तेरे नाल पानियां ते चल दे। ओ आओ रखिए मसीहा ते ईमान, आओ रखिए मसीहा ते ईमान, ते डुबी बेड़ी ओयो दा जिक्र करो बरबान, ते डुबी बेड़ी तेरे जाएगी यसू नासरी दा जपो सारे नाम, ते डुबी बेड़ी तेरे जाएगी ओदा जिक्र करो बरबान, ते डुबी बेड़ी तेरे जाएगी। बोला यसू मसीह की हालेलुया। सुना तो बदरूहां दूर नस जांदियां, ये सुना तो बदरूहां। मैं और मेरा भाई हम छोटे छोटे थे, हमें खुदावत के होली स्पिरिट मिल गया। चिल्ड्रन यू आल्सो लिसन, ऑल द चिल्ड्रन हु आर हियर, हेलो ऑल द चिल्ड्रन, आर यू हियर? God never sees our age, He always sees our heart, He looks to our heart, and even if you are of this age, still you will get Holy Spirit today. Hallelujah. He will give you His Holy Spirit if you ask. And I'm telling about myself that I was just 11 years of age, and I got filled with Holy Spirit. And what happened? There was some demons in some person, and when we were praying, those demons they start shouting, and even we were so small of age, so young in age. So devil, he is only afraid of the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. सिर्फ शैतान जो है वो किससे डरता है? यीशु से डरता है। जिसके अंदर यीशु आ जाए सिर्फ उसी से डरता है। जो अभी इस गीत के बाद आपको मैं बिठा दूंगा, खड़े हो जाए जरा, सिर्फ इस गीत में खड़े हो जाए। सॉरी जो थक गए थे, अब वो मैंने नहीं खड़ा किया था, वो लोग खुद खड़े हुए थे, मुझे नहीं पता आप कब खड़े हो गए, लेकिन अब ऑफिशियली जरा सारे खड़े हो जाए। जो नहीं, अभी भी वही बात है कि अगर कोई बीमार है या मुश्किल है, मैं खुद थोड़ी देर बाद बैठ जाता हूँ, मेरी भी टांगें जल्दी थक जाती हैं। कोई रूहानियत नहीं है खड़े होने में कि जरा खलोता है समझे मैं सारे तो ज़्यादा रूहानी है। खड़े होने में, बैठने में रूहानियत नहीं है, रूहानियत यीशु में है। हालेलुया। वही रूहानी है, मगर हम सब उसकी माने बनते जा रहे हैं। हालेलुया। यीशु ना तो बदरूहां दूर नस जांदियां, आवाज नहीं आई। यीशु ना तो बदरूहां दूर नस जांदियां, हाले भी नहीं आई। यीशु ना तो बदरूहां दूर नस जांदियां, और रोगी चंगे हुंदे नाले रूहां बच जांदियां, रोगी चंगे हुंदे नाले रूहां। अखां खोल नाले यीशु नूं पहचान, अखां खोल नाले यीशु नूं पहचान, ते डुबी बेड़ी ओदा जिक्र करो बरबान, ते डुबी बेड़ी तेरे जाए ओ यीशु नासरी दा जपो सारे नाम, ते डुबी बेड़ी तेरे जाए ओदा जिक्र करो बरबान। ओ यीशु नासरी दा, यीशु नासरी दा
मुझ पे हुआ, क्यों ना मैं गाऊं तेरी सना। बोले तेरा फजल ये मुझ पे हुआ, क्यों ना मैं गाऊं। बिल्कुल आसान है, अब आप सब कहें तेरा फजल ये मुझ पे हुआ, क्यों ना मैं गाऊं तेरी सना। सजदों में झुकता जाता हूँ मैं, हाथों को अपने उठाता हूँ मैं। सजदों में झुकता जाता हूँ मैं, हाथों को अपने उठाता हूँ मैं। कदूस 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 खुदा, करता हूँ तेरी हमदो सना। कदूस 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 खुदा, करता हूँ तेरी हमदो सना। मुबारक मुबारक है तू यीशु, दे दे तू मुझको पाक रूह, पाक रूह, पाक रूह। कौन कौन चाहता है कि आपको पाक रूह मिले? कौन कौन चाहता है कि आपको आज होली स्पिरिट मिल जाए? अपने हाथ उठाएं। तो खुदावंद ने क्या कहा था? मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। आप उससे मांगे कि खुदावंद मुझे आज होली स्पिरिट दे, मुझे अपना पाक रूह दे। आप और कुछ ना मांगे, बाकी सब चीजें कुछ नहीं है। खुदावंद का पाक रूह असल चीज है। हालेलुया। फिर से तेरा फजल ये मुझ पे हुआ, क्यों ना मैं गाऊं तेरी अपनी आंखें बंद करके सना। सारे कहें तेरा फजल ये मुझ पे हुआ, क्यों ना मैं गाऊं तेरी सजदों में सना। झुकता जाता हूँ मैं, सजदों में झुकता जाता हूँ मैं, हाथों को अपने उठाता हूँ मैं। हाथों को अपने उठाता हूँ मैं। सजदों में झुकता जाता हूँ मैं, हाथों को अपने उठाता हूँ मैं। कदूस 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 खुदा, करता हूँ तेरी हमदो सना। कदूस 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 खुदा, करता हूँ तेरी हमदो सना। मुबारक मुबारक है तू यीशु, दे दे तू मुझको पाक रूह। मुबारक मुबारक है तू यीशु, दे दे तू मुझको पाक रूह, पाक रूह। एक मिनट के लिए सब अपनी आंखें खोल लें। मैं चाहता हूं कि आप ध्यान से ये बात सुने। आप में से कई यहाँ पर खड़े हैं जो अनडिजर्विंग फील कर रहे होंगे अपने आप को कि मैं ये डिजर्व नहीं करता कि खुदा मुझे अपना होली स्पिरिट दे या मुझे खुदा टच करे। सच्चाई ये है कि कोई भी डिजर्व नहीं करता। हम जितने यहाँ पर हैं सारों की, मेरे समेत, कोई डिजर्व नहीं करता कि हमें खुदा अपना होली स्पिरिट दे। ये कौन सी पावर है जो हमें इस काबिल बनाती है कि हमारे अंदर खुदा का होली स्पिरिट आ जाए? वो अभी आप गा रहे थे, द ग्रेस ऑफ गॉड, खुदा का फजल। द ग्रेस ऑफ गॉड मेक्स अस एबल दैट वी रिसीव हिज होली स्पिरिट। हालेलुया। तेरा फजल ये मुझ पे हुआ, बोलो सारे, तेरा फजल ये मुझ पे हुआ, क्यों ना मैं गाऊं तेरी सना। क्यों ना मैं गाऊं तेरी सना। सजदों में झुकता जाता हूँ मैं,
आप जहाँ भी खड़े हैं अपनी आंखों को बंद करके दुआ करना शुरू करें। हालेलुया। कई हैं वो नहीं, उनको शर्म आ रही है, लेकिन आप लोग एक दफ़ा आप मेरी बात मान लें और आप खुदावंद से कुछ कहना शुरू करें। अगर आप वीक हैं स्पिरिचुअली, आप उसे बताएं। अगर आप स्ट्रॉन्ग हैं फिर भी आप उससे बात करें। लेकिन हर किसी को खुदा की ग्रेस की जरूरत है और हर एक के लिए उसकी ग्रेस यहाँ इस जगह पर अवेलेबल है। यू टॉक टू जीसस, ही इज देयर फॉर यू, ही इज योर गॉड। हालेलुया। आर यू प्रेइंग? आर यू प्रेइंग? हालेलुया। चिल्ड्रन, लेट्स प्रे टुगेदर। हालेलुया। ओपन अप योर माउथ्स, लिफ्ट अप आवर वॉइसेस। हालेलुया। Is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Sare go. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome. तीन दफा हो गए। Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Oh, our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. हालेलुया। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। तेरे लबों से खुदावन हर एक दिल में तूने। तेरे लबों से खुदावन हर एक दिल में तूने। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। खून में तेरे कुदरत है, दिलों को बदलने की ताकत है। खून में तेरे कुदरत है, दिलों को बदलने की ताकत है। तेरे लहू की ये नदियाँ, तेरे लहू की ये नदियाँ सुबह को शाम बहे। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। आप बैठ कर गाएं हमारे साथ। आप बैठ सकते हैं, अगर आप चाहें तो बैठ सकते हैं, अगर खड़े रहना तो खड़े रहें। मांगो तो तुम्हें आज का निशान। हालेलुया। कौन कौन मांगेगा? अपने हाथ उठाएं। कौन कौन मांगेगा? अपना हाथ हिलाएं। कौन कौन खुदावन से मांगेगा? बारिश हो रूह पाक की, झुंबश हो रूह पाक की। बारिश हो रूह पाक की, झुंबश हो रूह पाक की। हर एक दिल में है यीशु, हर एक दिल में है यीशु। रूह
यीशु तू प्यार का दरिया है और सच्चाई का रास्ता है। अब दे जीवन हर एक को तुझसे मुफ्त मिले, तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे, आसमान हो मेरा घर है प्यारे, ये दुनिया ये महफिल, ये दुनिया ये महफिल, ये पाप की नगरी मेरा घर ही नहीं, आसमान हो मेरा घर है। रोना वहाँ नहीं, आंसू वहाँ नहीं, मौत वहाँ नहीं, खौफ वहाँ नहीं, रोशन है सब कुछ उसके जलाल से चार सू, रोशन है सब कुछ उसके जलाल से चार सू, आसमान अभी नहीं है हम अपने घर में, अभी नहीं है हम अपने मुल्क में, पासपोर्ट यहाँ का भी मिल गया आपको और नेशनलिटी यहाँ की भी मिल गई, लेकिन असल में ये भी नहीं है आपका मुल्क। आपका मुल्क वो है जहाँ यीशु है। यीशु वहाँ है, फरिश्ते वहाँ हैं, यीशु वहाँ है, फरिश्ते वहाँ हैं, बरे का तख्त 24 मंजिल, बरे का तख्त 24 मंजिल, बहता है उसके प्यार का दरिया चार सू, बहता है उसके प्यार का दरिया चार सू, आसमान हो मेरा घर है प्यारे, मेरा घर है प्यारे, मेरा घर है प्यारे। आमीन आमीन। खुशी की बात है, खुशी की बात है। ज्यादा अच्छा घर है ना, इधर कितना अच्छा घर हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा सोने का हो सकता है, लेकिन वहाँ यीशु नहीं है। लेकिन वो जो घर है मुझे नहीं पता कैसा है, लेकिन वहाँ यीशु है। हालेलुया, यही हमारी अट्रैक्शन है। ताली बजाएं।